शरीर की थकान में हमें कुछ महसूस नहीं होता, चाहे हम कहीं भी सोए हुए हों। कभी कभी तो इसी वजह से हमारी नींद में चलने की आदत और भी बहुत सी आदतें पैदा हो जाती हैं। लेकिन सबसे भयंकर आदत होती है वो है खर्राटे की। जी हाँ, ऐसी स्थिति आजकल वृद्ध व्यक्ति के साथ नहीं होती, जवान व्यक्ति के साथ भी होती है। यदि आपके सामने भी ऐसी स्थिति आती है तो आपको एक छोटा सा तरीका बताता हूँ। सोने से पहले 1 गिलास गुनगुना पानी पीजिए। यदि आप ऐसा 10 से 15 दिन तक करते हैं तो इससे आपके नाक की नली खुल जाएगी और ऐसी समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा। कैसी लगी जानकारी? वीडियो को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं सब्सक्राइब करें, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।